अस्सलामुअलैकुम ऑल यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे मसले पे, एक ऐसी बीमारी पे जो हर उम्र के, हर एज के लोगों को कभी ना कभी ज़रूर होती है, और वो है जी खांसी। खांसी एक ऐसी बीमारी है कि जब ये आती है तो जाने का नाम ही नहीं लेती, और छोटे बच्चे हैं, बड़े बुज़ुर्ग हैं, जवान हैं, हर एज के लोगों को ये खांसी वाला मसला स्टार्ट होता है तो जाने का नाम नहीं लेता। ड्राई खांसी, खुश्क खांसी भी होती है जिसे सूखी खांसी कहते हैं, और वेट यानी बलगम वाली खांसी भी होती है, पुरानी खांसी भी होती है। हर तरह की खांसी का आज इलाज आपसे शेयर करेंगे। हर एज के, हर उम्र के लोगों के लिए बहुत ही आसान इफ़ेक्टिव इलाज होगा। इसकी वजूहात भी आपसे शेयर करूँगी, ये किस वजह से खांसी होती है। तो वीडियो कंप्लीट देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अच्छा जी, खांसी होती क्यों है? ड्राई और वेट खांसी में क्या फ़र्क है, यानी खुश्क और बलगम वाली खांसी में क्या फ़र्क है? हर एज के लोगों के लिए सेफ़ इलाज इसका क्या है, और हमें कब अपने डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए। तो जी, सबसे पहले तो ये हम ट्राई करेंगे खांसी होती क्या है, आपसे ये शेयर करेंगे। खांसी असल में एक नेचुरल डिफेंस मैकेनिज़्म है कि जब हमारी बॉडी में कोई इन्फेक्शन, एलर्जी या इरिटेशन होती है तो बॉडी इसके लिए रिस्पॉन्स करती है, खांसी के ज़रिए हमें बताती है कि आपकी बॉडी के अंदर कुछ गड़बड़ स्टार्ट हो चुकी है, जिसका इलाज करवाएं ज़रूर ज़रूर। कुछ कॉमन इसके अंदर वजूहात हैं जी, जिसमें वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जिसमें आपको फ्लू, कोल्ड, नमूनिया, इसकी वजह से भी आपको खांसी स्टार्ट होती है। एलर्जी की वजह से, जैसे धूल मट्टी है, स्मोक या पॉलन एलर्जी, ये भी है। एस्थमा, जिसको एस्थमा प्रॉब्लम है। एसिड रिफ्लेक्स, आपके मैदे की तेज़ाबियत बहुत ज़्यादा जब बढ़ जाती है तब भी खांसी स्टार्ट होती है। स्मोकिंग की वजह से होती है। टीबी या लंग इन्फेक्शन, आपके फेफड़ों में इन्फेक्शन है, अगर पुरानी खांसी है तो टीबी भी हो सकती है। अच्छा जी, अब ये बात करें कि ड्राई खांसी क्यों होती है, खुश्क खांसी क्यों होती है, और ये क्या होती है। ड्राई या सूखी खांसी वो होती है कि जिसमें बलगम नहीं होता। ज़्यादातर ये वायरल इन्फेक्शन के बाद होती है, या एलर्जी की वजह से, या इस्थेमा की वजह से होती है। अब इसकी क्या निशानियां हैं कि जब खुश्क खांसी होगी, आपका गला खुश्क रहेगा। ये खांसी ज़्यादातर रात के टाइम होती है। सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। ख़ारिश, गले में ख़राश महसूस होती है। इसकी अलामात है कि आप समझ जाएं ये खुश्क खांसी है। अब इसका घर में नेचुरल इलाज क्या है? नेचुरल इलाज ये कि गर्म पानी में आपने शहद और अदरक मिलाकर पीना है। 1 गिलास गर्म पानी कर लें, जितना आप पी सकें। 1 चम्मच शहद की, 1 चम्मच अदरक को कद्दूकश करके जूस निकाल लें, 1-1 चम्मच गर्म पानी में मिलाकर पी लें। फिर जी स्टीम लेना, यानी भाप लेना, पानी गर्म करना है, उसकी जो स्टीम निकलेगी वो ले लें। या फिर कोई विक्स जैसे बाम है, या कोई भी बाम्स होती हैं, आप वो अपने गले पर, अपने सीने, चेस्ट पे लगाएं। उससे भी सूखी खांसी में आराम आता है। नमक वाले पानी से गरारे करें। इन चीज़ों से आपकी जो खुश्क खांसी ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर नहीं ठीक हो रही तो फिर इसके लिए अच्छे से सिरप मिलते हैं, खुश्क खांसी का बताकर आप सिरप भी ले सकते हैं। जी, अब बलगम वाली खांसी की बात करते हैं कि बलगम वाली खांसी क्या होती है, इसकी क्या निशानियां और क्या इलाज हैं। बलगम वाली खांसी में आपका गला भारी भारी महसूस होता है और बलगम निकलता है। ज़्यादातर ये बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है। इसकी निशानियां ये होती हैं कि आपका गला भारी भारी होता है महसूस आपको। बलगम सफ़ेद रंग की, जर्द, पीली या हरे रंग की होती है। सीने में भारीपन महसूस होता है। बुखार भी हो सकता है।
अक्सर छोटे बच्चों में या बुज़ुर्ग बड़े उनमें देखा होगा कि बलगम की वजह से बुखार ठीक नहीं होता और सीना बिल्कुल ब्लॉक हुआ होता है। इसमें भी स्टीम लेना बहुत बेस्ट है। स्टीम से आपकी बलगम ढीली हो जाएगी, ढीली होकर वो आपके गले से बाहर निकल जाएगी। सेकंड है जी मुलट्ठी, अदरक और लौंग का कहवा बहुत ज़रूरी है। मुलट्ठी ले आएँ, अदरक ले लें, लौंग ले लें, उसका कहवा बनाएं, वो पिएं। दिन में 2 टाइम पिएं, बलगम निकल जाती है। हल्दी वाला दूध बहुत बेहतरीन है। हल्दी वाला दूध आपके इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करता है और जिन लोगों को बलगमी खांसी है उनके लिए बेहतरीन है। 1 गिलास है, 1 कप दूध ले लें, उसके हिसाब से 1 गिलास है तो 2 से 3 चुटकियाँ हल्दी डाल लें। अगर 1 कप है तो 1 चुटकी या 1.5 चुटकी हल्दी डाल लें और पिएं। इसके बाद जी प्याज का रस निकाल लें। प्याज का रस इस तरीके से निकालें कि 1 चम्मच शहद है, उसके अंदर तकरीबन उतनी ही मिकदार में प्याज का रस शामिल करें और वो पिला दें। इससे भी बलगम आपकी बाहर निकल जाती है। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा खांसी है, नहीं ठीक हो रहा, तो बलगम निकालने के लिए मेडिसन सिरप भी मिलते हैं और एंटीबायोटिक्स भी होती हैं, लेकिन वो सिर्फ डॉक्टर के मशवरे से आपने यूज़ करना है। अब हर एज के लोगों के लिए कुछ टिप्स शेयर कर रही हूँ। जैसे कि बच्चे हैं, अगर बच्चों को खांसी हो रही किसी किस्म की तो गर्म पानी में शहद डाल कर दें। 1 साल से ज़्यादा एज के बच्चों के लिए खांसी ठीक हो जाएगी। बच्चों को स्टीम दें लेकिन पास बैठकर, और खांसी का शरबत दें लेकिन डॉक्टर के मशवरे से। इसके अलावा बड़े लोग और बुज़ुर्ग हैं, उनके लिए क्या करना है? बुज़ुर्गों के लिए स्टीम लेना बेहतरीन है। कहवा जिसे काढ़ा कहते हैं हम, वो पिलाना, हल्दी वाला दूध पिलाना और शुगर फ्री कफ सिरप मिलते हैं, वो पिलाना बेहतरीन है। जवान लोग हैं, जो यंग लोग हैं, उनके लिए स्मोकिंग से परहेज़ करना मस्ट है, क्योंकि अक्सर स्मोकिंग से भी खांसी होती है। गर्म पानी पिलाएं, अदरक और मुलट्ठी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। और अगर खांसी 2 हफ्ते से ज़्यादा है, बच्चे बड़े बुज़ुर्ग, तो टीबी का टेस्ट ज़रूर करवाएं। और अगर देख लें कि भाई 2-3 हफ्तों से ज़्यादा खांसी ठीक नहीं हो रही, सांस लेने में मुश्किल हो रही है, आपका बुखार नहीं उतर रहा, आपका वज़न बिल्कुल गिरता जा रहा है, तो अपने डॉक्टर से फ़ौरन मशवरा करें। तो ये थी जी सारी मालूमात जो मैंने दोनों की, हर तरह की खांसी के मुतालिक आपसे शेयर की कि किसी को खुश खांसी है, बलगम वाली खांसी है या कोई पुरानी खांसी है, इसके इलाज भी बता दिए, बच्चों के लिए, जवान लोगों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए। उम्मीद है कि आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करके चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, अपना फ़ीडबैक ज़रूर दिया करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।